इजराइल और हमास के बीच चल रहे जंग में अब तक तकरीबन 3800 से ज़्यादा मौतें हो चुकी हैं। हमास पर हमला करना मुश्किल है। ऐसा इसलिए क्योंकि हमास द्वारा गाजा में बना 2500 से ज़्यादा सुरंग के मजबूत नेटवर्क हैं। इन सुरंगों ने हमास को इजरायली सेना पर हावी होने में मदद की है। इसके लिए अब इजरायली सेना की स्पेशल फोर्स यूनिट, जिसे याहलोम कहा जाता है, बनाई गई है। ये स्पेशल फोर्स सुरंगों का पता लगाकर उन्हें क्लियर कर नष्ट करने में महारत रखती है। याहलोम एक इजरायली सेना फोर्स यूनिट है और ये किसी सामान्य यूनिट की तरह नहीं है। इस फोर्स को स्पेशल ट्रेनिंग दी जाती है ताकि सामान्य से बहुत अलग वातावरण में ये लड़ सके, जैसे अंडरग्राउंड और छिपी हुई सुरंगें, जिनका इस्तेमाल हमास अपने बचाव के लिए करता आ रहा है।